राधे राधे। प्रभु के प्यारे भक्तों, श्री हरि बोलो। ग्रंथराज श्रीमद् भगवद गीता जी की जय। आज हम श्रीमद् भगवद गीता अध्याय 4 श्लोक 23 का अर्थ और भाव समझेंगे, जहां भगवान श्री कृष्ण बताते हैं, जब मनुष्य का कर्म यज्ञ बन जाता है तो कर्म का बंधन मिट जाता है। श्लोक: गत्संगस्य मुक्तस्य ज्ञानावस्थितचेतसः यज्ञायाचरतः कर्म समग्रं प्रविलीयते। 23 उच्चारण विधि: गत्संगस्य मुक्तस्य ज्ञानावस्थितचेतसः यज्ञाय आचरतः कर्म समग्रम प्रविलीयते। शब्दार्थ: गत्संगस्य जिसकी आसक्ति नष्ट हो गई है, मुक्तस्य जो देहाभिमान और ममता से मुक्त है, ज्ञानावस्थितचेतसः जिसका चित्त ज्ञान में स्थिर है, यज्ञाय केवल यज्ञ अर्थात भगवान की सेवा के लिए, आचरतः कर्म करने वाले व्यक्ति का कर्म समग्रम संपूर्ण कर्म प्रविलीयते भगवान में लीन हो जाता है। भावार्थ: भगवान कहते हैं, जो मनुष्य आसक्ति और ममता से रहित होकर केवल ईश्वर भावना से प्रेरित होकर कर्म करता है, जिसका मन सदा ज्ञान में स्थिर है, उसका प्रत्येक कर्म भगवान में लीन हो जाता है और उसे कोई बंधन नहीं होता। ऐसा योगी कर्तापन की भावना से मुक्त होकर कार्य करता है। वह कर्म करता है पर भीतर से जानता है कि कर्ता केवल परमात्मा है। यह है निष्काम कर्म योग की वास्तविक साधना। प्रश्न: भगवान श्री कृष्ण के अनुसार किसका कर्म भगवान में लीन हो जाता है? विकल्प: अ. जो अपनी इच्छाओं से कार्य करता है। बी. जो कर्म का फल चाहता है। सी. जो परमात्मा की भावना से प्रेरित होकर निष्काम कर्म करता है। डी. जो कर्मों से दूर भागता है। सही उत्तर सी. जो परमात्मा की भावना से प्रेरित होकर निष्काम कर्म करता है। विस्तृत उत्तर: यह श्लोक कर्मयोग की पराकाष्ठा को उजागर करता है, जहां कर्म करने वाला स्वयं को कर्ता नहीं मानता, बल्कि भगवान का उपकरण बनकर कार्य करता है। उसका प्रत्येक कर्म यज्ञ अर्थात ईश्वर समर्पित कार्य बन जाता है। ऐसा व्यक्ति न फल चाहता है, न मान्यता, न बड़ाई। वह केवल सेवा करता है और मग्न रहता है प्रभु चेतना में। ऐसे योगी का कोई कर्म शेष नहीं रहता, वे सब परमात्मा में विलीन हो जाते हैं। भक्तों, क्या हम भी अपने कर्मों को भगवान के चरणों में समर्पित कर सकते हैं? तो आइए आज से हर कर्म को सेवा भाव से करें, निष्काम भाव से करें। गीता डेली श्लोक सीरीज को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें। मेरा कर्म प्रभु का यज्ञ है। और जुड़े हमारे अभियान से। हर हर गीता हर घर गीता, हर हर गीता हर घर गीता।